हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम लेके आए हैं पार्क एवेन्यू OUD, जो कि परफ्यूम है लेटेस्ट। एंड आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। इसके अंदर हमारे पास काफ़ी सारे फ्लेवर्स थे, बट हमने जो सेलेक्ट किया वो ये वाला किया एज़ पर आवर चॉइस, पार्क एवेन्यू, जो कि हमें एग्जैक्ट 50% पे पड़ा है। मार्केट में यही परफ्यूम 600 का है, बट हमें ये परफ्यूम 300 में पड़ा है। एंड इट इज़ ऑफ 100 ml। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका प्राइस दिया है 599 एंड हमें ये पड़ा है ओनली 399। ओके, ये है हमारा परफ्यूम। थैंक यू।